ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਿੱਕਲ ਸੋਸਾਇਟੀ ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ 20ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਮਹਾਨ ਸਿੱਖ ਸੰਤ ਸਿਪਾਹੀ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ। ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਪੰਥਕ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖੇ, ਉੱਥੇ ਕੌਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਮੈਸੇਜ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ TV 84 ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀਰ ਅਸੈਲਮ ਇੱਥੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿਹਾਫ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੈਲਮਾਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੇਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ, ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਖੂਨ ਡੁੱਲਿਆ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਸਟੇਟ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਸਿੱਖ ਆਪਣਾ ਅਸੈਲਮ ਸਟੇਟਸ ਇੱਥੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਵੱਲੋਂ ਕੁਛ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਹੋਏ ਸਨ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਚਿੱਠੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ 6 ਸਤੰਬਰ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕਰ ਵੀ ਲਓ ਜਿਹੜੇ ਜਾ ਕੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਇਸ਼ੂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਟਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰਾ ਕੇ ਇਹ ਇੱਕ ਕੰਪਨੀ ਸਰਟੀਫਾਈ ਕਰਦੀ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਸਰਟੀਫਾਈ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਅਹੁਦੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ID ਕਾਰਡ ਜਾਰੀ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਅਧਿਕਾਰ ਨਹੀਂ। ਜਿਸ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਨੂੰ ਇਹ ਕਾਰਡ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਪਾਰਟੀ ਦਫ਼ਤਰ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਉੱਤੇ ਦਸਤਖਤ ਲੈ ਕੇ ਰਿਕਾਰਡ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੀ ਹੈ। ਪਾਰਟੀ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇਹਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਵਿੱਚ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਮੈਂਬਰ ਅਤੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦੀ ਕਾਪੀ ਉੱਤੇ ਦਸਤਖਤ ਕਰਵਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਰਿਕਾਰਡ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਦਾ ਨਾਮ ਅਤੇ ਦਸਤਖਤ ਪਾਰਟੀ ਰਜਿਸਟਰਡ ਉੱਤੇ ਦਰਜ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਅਜਿਹਾ ਇਸ ਲਈ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਸ ID ਕਾਰਡ ਦੀ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਪਰਪੱਕ ਕਰਨ ਲਈ ਉਪਾਅ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਕਾਰਡ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਨੂੰ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸੋਚ ਦੇ ਸਮਰਥਕ, ਹਮਦਰਦ ਅਤੇ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਮੈਂਬਰ ਜੇਕਰ ਉਪਰੋਕਤ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਦਫ਼ਤਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਸਥਾਨ ਤੋਂ ID ਕਾਰਡ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਨ ਤਾਂ ਜਿਹੇ ਬੋਗਸ ਕਾਰਡ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ, ਮਾਨਤਾ ਅਤੇ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨਹੀਨਤਾ ਲਈ ਉਹ ਖੁਦ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੋਣਗੇ। ਅਜਿਹੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ID ਕਾਰਡਾਂ ਨਾਲ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ। ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਨੇ ਸਾਈਨ ਕਰਕੇ ਸਟੈਂਪ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਕਾਪੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾ ਕੇ ਹੋਮਲੈਂਡ ਸਕਿਉਰਟੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਨੇ ਇੱਕ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ 2000 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਲੀਅਰ ਕੀਤਾ ਸਾਰਾ ਵੀ ID ਕਾਰਡ ਜਿਹੜਾ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਪੋਰਟ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਨਾ ਤਾਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਾ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹੀ ਹੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਆ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਮਾਨ ਨੇ ਸਾਈਨ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇੱਥੇ ਥੱਲੇ ਸਾਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਾਈਨ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸਕੈਨ ਨਾ ਕਰਾ ਸਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਚਿੱਠੀਆਂ ਸਕੈਨ ਕਰਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਨੂੰ ਦੇਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਫੈਡਰਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਕੀਲ ਆ ਇੱਕ ਫਰਮ ਹਾਇਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕਿ ਇਹ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਆ, ਇਹ ਸੈਨ ਫਰਾਂਸਿਸਕੋ ਦੇ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ 'ਚ ਵੀ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਆ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਲੋਸ ਏਂਜਲਸ ਦੇ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਹੈ ਇਹ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਵਕੀਲ ਹਾਇਰ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ 5 ਵਕੀਲ ਜਿਹੜੇ ਔਨ ਬੋਰਡ ਆਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸਕੈਮ ਬੰਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਕੈਮ ਚਿੱਠੀਆਂ ਆਉਣੀਆਂ, ਕਈ ਦਫ਼ਾ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦੇ ਸਾਈਨ ਸਕੈਨ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬਾਹਰੋਂ ਲੋਕ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਪਾਰਟੀ ਬਦਨਾਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਕੇਸ ਬਾਈ ਕੇਸ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਟੈਲੀ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਦਫ਼ਤਰ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਵੇਗਾ। ਅਤੇ ਉਹ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਸਾਡੇ ਇੱਥੋਂ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਾਈਲਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੂਰਾ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਸਾਡਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਅਪਡੇਟ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਆਮ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲੁੱਟ ਘਸੁੱਟ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਅਜੇ ਵੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈਡੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਆ ਵੀ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਕੋਈ ID ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਸਪੋਰਟ ਲੈਟਰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪੈਸੇ ਬਰਬਾਦ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਆਪਸ਼ਨ ਹਨ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ
जेडे साढ़े लोकल यूनिट है जेडे भी उन्होंने नाल सिंक काम करते ने ये एप्रीशिएशन अवार्ड है जोड़ा आ देखो आदो ये एप्रीशिएशन अवार्ड जोड़ा आ नौजवानों दिता जाता जो काम करते हैं पार्टी के नाल ये खास करके न्यूयॉर्क होया कैलिफोर्निया स्टेट होया उत्थे सारे इशू किए जाते हैं। तो इस तो बाद जोड़ा साड़ी वैबसाइट आ दूजी ऑप्शन है इस मुल्क दे विच वैबसाइट ये जी वैबसाइट आ इस गाइडलाइन के जिड़ी कि इमीग्रेशन के कोल है इमीग्रेशन जदों भी चाहे वो साढ़े राबता कर सकती और उन्होंने किया भी आ जे किसी की कोई मैंबरशिप उन्होंने कोई अप्रूव करनी आ जा किसी ने मैंबरशिप शो की कि मैं वैबसाइट को मैंबरशिप ली आ जी वैबसाइट है जी आ सारा नेड़े कर दौ बड़ा सौखा काम है www.saadaSADA USA.org आ वैबसाइट पर जाके तुसी पार्टी के मैंबर बन सकते हो। इस वैबसाइट पर जाके कल्ले मैंबर नहीं असी पूरे खालसा पंथ नूं बेनती करांगे कि इस वैबसाइट पर तुसी जाके अपनी किरत कमाई दे विच्चों होर भी सहयोग कर सकते हो अपना दसवंध भी दे सकते हो। यह वैबसाइट है जिहड़ी जिहड़ी दे उत्ते तुसी जाके अपनी मैंबरशिप कर सकते हो। जदों तुसी मैंबरशिप इहदे ते लौंगे आ एक रसीद है इस तरह की रसीद जिहड़ी आ वो थोड़ी ईमेल के उत्ते आऊगी तुसी प्रिंट कर सकते हो तो अपने कोल तुसी रख सकते हो। दूजी ऑप्शन ये आ सो साढ़े को सिर्फ दो ऑप्शन ने जिहड़ियां एक तो इस असी विखा चुके हैं जिहड़ा एप्रीशिएशन अवार्ड है तो दूजी साड़ी वैबसाइट की ऑप्शन है। सो इस करके साड़ी यही बेनती है कि ये तुसी किसी तरह की भी कोई ऐसी लुट सुट ना थोड़ी हो गए इस करके थानू जो सारे कामों तो असी अवेयर करन दे लई अज सारा इत्थे कर रहे हैं। मेरे नाल साढ़े पार्टी के प्रधान अमरीका के सरदार सुरजीत सिंह कलार न्यूजर्सी के प्रधान सरदार जोगा सिंह न्यूयॉर्क के प्रधान सरदार दलविंदर सिंह ते होर पार्टी वर्कर जिहड़े ने साढ़े इत्थे बैठे ने। सो इस दे नाल ही मैं तुहानू दसना चाहुंदा कि जिहड़ा श्रोमणी अकाली दल अमृतसर है अमरीका का यह 1992 तो होन दे विच जिहड़ा कि पिछले कुछ सालों तो सरदार सिमरनजीत सिंह मान के दिशा निर्देशों के मुताबिक असी इत्थे जिहड़ा गवर्नमेंट दे विच सरकार दे विच जिहड़ा काम कर रहे हैं जिहड़ा काफ़ी काम असी अपने तौर पर भी कर रहे हैं प्राइवेटली तो हुण रीसेंटली कुछ टाइम तो सिख असैंबली ऑफ अमेरिका जिन्हां ने लीगल तरीके दे नाल प्रोफेसनल लॉबिंग फर्म जिहड़ी है वाशिंगटन डीसी दे विच जिहनूं 5 एक्स कांग्रेसमैन चला रहे ने उहनां दे नाल असी कुछ लंबे समय तो काम कर रहे हैं। सो मैं थोड़े सारे ध्यान च लिआउणा चाहुंदा एक तो मैं ये दसना चाहुंदा बई कैलिफोर्निया दे विच अजे भी कुछ आइडिया जिहड़ियां वो अकाली दल अमृतसर के नाँ पर दित्तियां जांदियां एक तो जिहड़ी अकाली दल अमृतसर की लोगो है वह अमरीका दे विच सिटी ऑफ स्टेट के नाल रजिस्टर्ड है कोई भी उन्हें बगैर परमिशन तो वरत नहीं सकता तो जिहड़ा भी वरतूगा अंडर ब्रांड असी केस उत्ते जिहड़ा हैगा दायर करांगे। सो असी अपने अटोर्नी नाल भी गल कर चुके हैं तो होर भी असी चीज़ां इकट्ठियां कर रहे हैं कुछ आइडिया साढ़े हाथ लगिया ने जिहड़ियां कि अकाली दल अमृतसर अमरीका के नाते दिया तो लोगो भी जिहड़ा साडा वरतिया गया तो उहदे उत्ते किसी जेंटलमैन दे साइन किए हुए हैं। सो ये सारा ये जिहड़ी गाइडलाइन है ये पिछले हफ्ते मतलब जिहड़ी आ FBI नूं भी दे दित्ती गई आ उस तों पहलां होमलैंड सिक्योरिटी को जा चुकी आ इत्थे दे फैडरल कोर्टां कोल हैगी आ ते FBI दे ध्यान च वी लिया दित्ता। तो मैं दसना चाहुंदा भी अकाली दल अमृतसर जिहड़ा कि पंजाब वाला भी पिछले 40 साल तो लंबे समय तो सरदार सिमरनजीत सिंह मान ने जिहड़ा लंबा संघर्ष लड़िया जिहदे करके अज मैं समझदा कि इहदे पिछे बड़ियां शहादतां भी होईयां साडे नौजवानां दीआं ते अज जिहड़ी स्टेट डिपार्टमेंट ने सरदार सिमरनजीत सिंह मान दे साइनां नूं परमिशन दित्ती होई आ जिहड़ा श्रोमणी अकाली दल अमृतसर ने कुछ अरसा पहलां काम कीता उह मैं थोड़े ध्यान च लिआउणा चाहुंदा कैलिफोर्निया विच असैंबली AR-115 कैलिफोर्निया दे विच ग्रैजुएशन 22 दे विच AR-115 होया सी जिहदे विच श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी सिखां दे लिविंग गुरु ते सिख इक वक्खरी कौम है। फिर कैलिफोर्निया पिछले साल सैनेट ने SR-27 रेजोल्यूशन पास किया जिहड़ा कि अकाली दल अमृतसर वालों ही ड्राफ्टिंग किया गया तो अकाली दल अमृतसर वालों ही वो लॉबिंग की गई आ SR-27 वह भी इस तरह कि गुरु ग्रंथ साहब सिखा के लिविंग गुरु ने तो सिख एक बखरी कौम है। सब तो पहला न्यूजर्सी के सैनेट SR-Senate रेजोल्यूशन 118 सब तो पहला न्यूजर्सी से पास होया कि गुरु ग्रंथ साहब सिखा के लिविंग गुरु ने तो सिख एक बखरी कौम है। इस तरह असैंबली पेंसिलवेनिया की असैंबली ने
AR 1025 यह भी इस तरह का रेजुलेशन है कि सिख एक बखरी कौम है तो गुरु ग्रंथ साहब जी सिखा के लिविंग गुरु ने। उदों बाद जो सिख फार्मर मैं सोचता भी जो इंडिया का फार्मर ज खास करके जो सिखा ने वड्डा हिस्सा लिया पंजाब के सिख फार्मर ने जी वड्डी स्ट्रगल की श्रोमणी अकाली दल अमृतसर के वलों रेजुलेशन 214 न्यू जर्सी स्टेट के फेवर ऑफ सिख प्रोटेस्ट उन्होंने हक के कह लो भी इंडियन प्रोटेस्ट पर असी उन्होंने एज ए सिख प्रोटेस्ट लिया क्योंकि सिखा की गल ही चली उस वेले भी सिखा ने वड्डा फार्मिंग प्रोटेस्ट जो चलाया वो रेजुलेशन 214 से वह भी श्रोमणी अकाली दल अमृतसर वालों न्यू जर्सी की स्टेट असैम्बली इंट्रोड्यूस कराया गया। उस बाद चलो मोर्चा चुकया गया फार्मर की गलबात करने तो बाद उस तो बाद फिर जो फार्मर की वड्डी स्ट्रगल चली तो श्रोमणी अकाली दल अमृतसर ने मोहरी बन के जिहड़ा कि 78 ऑर्गेनाइजेशन तो जिहदे विच गुरद्वारे जिहदे विच नॉन सिख ऑर्गेनाइजेशन ने भी साडा साथ दिता कई मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन ने साडा साथ दिता 78 ऑर्गेनाइजेशन तो एक लैटर जिहड़ा तैयार करके असी प्रेजिडेंट जो बाइडन सबमिट किया होर जथेबंदियों ने भी काम किया होगा। वह तो दो दिन बाद लैटर मिलने तो बाद अमरीका के प्रेजिडेंट जो बाइडन ने जिहड़ा मनुखी अधिकारों के उत्ते ते फार्मर की फेवर के स्टेटमेंट दी सी ते काफ़ी असी जिहड़ा वर्क आ यूनाइटेड नेशन के नाल भी करते हैं जिवें श्रोमणी अकाली दल अमृतसर अमरीका कोआर्डीनेटड विद यूएन डिपार्टमेंट ऑफ पोलीटिकल अफेयर इन न्यूयॉर्क फॉर सिख राइट टू सैल्फ डिटरमीनेशन। इस तरह जो फार्मर का होया श्रोमणी अकाली दल अमृतसर अमरीका कोआर्डीनेटड विद यूएन हाई कमिश्नर फॉर ह्यूमन राइट्स ऑन सिख राइट टू सैल्फ डिटरमीनेशन एंड सिख फार्मर प्रोटेस्ट यूएन सेक्रेटरी जनरल इशू स्टेटमेंट ऑन पीसफुल प्रोटेस्ट इन फेवर ऑफ सिख फार्मर। इस इशू के उत्ते श्रोमणी अकाली दल अमृतसर ने यूएन के नाल भी काफ़ी काम किया जो सेक्रेटरी जनरल को यह स्टेटमेंट देनी पई सी कि पीसफुली तरीके दे नाल फार्मर जिहड़े ने उत्थे सारा प्रोटेस्ट कर सकते हैं। पेंडेमिक के दरम्यान श्रोमणी अकाली दल अमृतसर अमरीका सबमिटिड स्पैशल प्रोसीजर टू यूएन ह्यूमन राइट्स कौंसल फॉर मोदी गवर्नमेंट सप्रैशन ऑफ पीसफुल प्रोटेस्ट ऑफ सिख फार्मर। वो जरनलिस्ट भुपिंदर सिंह सज्जन से उन्होंने चक लिया पेंडेमिक के उन्होंने असी एक स्पैशल जोड़ा यूएन प्रोसीजर जोड़ा वो स्पैशल प्रोसीजर असी फाइल किया। फिर जो नहंग सिंह का पटियाले होया उन्होंने वाइफ में पिक कर लिया वो भी असी जो प्रोसीजर है एक फाइल किया तो जिदे 48 घंटे के उस मुल्क जवाबदेही करनी पैंती है यूएन में एक स्पैशल प्रोसीजर है। सो अज भी जोड़ा प्राइवेटली श्रोमणी अकाली दल अमृतसर के दफ्तर वालों ये काम किए जाते हैं यूनाइटेड नेशन के नाल भी स्टेट डिपार्टमेंट के नाल भी यूएस कांग्रेस नाल भी सैनेट के नाल भी यूसर्फ के नाल भी लेंटेज कमीशन के नाल भी मेरे को काफ़ी रिपोर्टा ने जिहड़ियां असी लेंटेज कमीशन ते यूसर्फ ने साडियां एक्सैप्ट कीतियां ने। सो इस तरह के काम जिथे असी प्रोटेस्ट जां पंजाब दी पोलिटिक्स नूं सिखां दी आजादी नूं गाह लिजाण लई इलैक्शन प्रोसैस दे विच भी उत्थे असी यूएस गवर्नमेंट दे विच भी काम जिहड़ा श्रोमणी अकाली दल अमृतसर आ वो नालों नाल कर रहा। सो मेरी खालसा पंथ नूं बेनती आ कि तुसीं वैबसाइट के उत्ते जाके जिन्हां ने मैंबर बनना मैंबर बन सकते ने खालसा पंथ सपोर्ट करे। ये वड्डे प्रोजेक्ट ने जो तुसीं गवर्नमेंटा दे नाल लॉबिंग करदे आ ये बड़े वड्डे एक्सपेंस ने। सो साडी सपोर्ट करो तां कि कौम की आज़ादी की गल जिहड़ी आपां गांह तोर सकीए क्योंकि अमरीका की धरती इहो जी आ जो सानूं वाशिंगटन डीसी कैपिटल हिल ते जाण दा मौका मिलदा बहुत मुल्कां दे जिहड़े मैंबर पार्लीमेंट प्राइम मिनिस्टर उत्थे पहुँच के इन्हां दीआं चौंकियां भरदे ने अमरीका नूं इह गिफ्ट आ दुनिया का। सो जिस धरती ते असीं बैठे हाँ इत्थों असीं अपना खालिस्तान जिहड़ा लिबरेट करा सकते हाँ। इस करके साडी सपोर्ट करो तुसीं साडी वैबसाइट के उत्ते जाके www.sadausa.org ते जाके तुसीं डोनेट भी कर सकते हो। सो यही साडियां बेनतियां आ। सो थानू अपडेट करना सगा कि तुसीं कीड़ियां कीड़ियां चीज़ां अमरीका के यूनिट के कोलों मिल सकदियां ने। इस तरह प्रोटेस्टां दे विच भी वध करके हिस्सा पाया करो जदों प्रोटेस्ट हुंदे ने इत्थे। इस तरह पंजाब दे विच इलैक्शन आ रहे हैं पार्लीमेंट के सरदार सिमरनजीत सिंह मान जिते सरूर तो खड़ रहे हैं उत्थे पार्टी के होर भी हल्कों के पार्टी के कैंडीडेट खड़ रहे हैं। आपां वड्डी जिते अगे हैल्प की आ हुण भी पिछे परिवारों नूं नामबंद करके इकनोमिकली सपोर्ट करके अपने नुमाइंदे जिहड़े आ इंडिया की पार्लीमेंट च घलीए। उदों बाद SGPC भी आ रही है
सो आपां नूं पंजाब दे विच कोई भी स्पेस खाली नहीं छड़ना चाहिए जे असी कौम की गल नूं चलदे रखना जी। होर किसी ने कोई गलत नहीं करनी है जी। हाँ वो तो चलो अगले महीने जिहड़े आ साडे ईस्ट कोस्ट दे विच दो नगर कीर्तन हो रहे ने जिहदे विच 6 अप्रैल नूं वाशिंगटन डीसी दे विच हो रहा ते 28 मेरा ख्याल 28 नूं साडे इत्थे न्यूयॉर्क दे विच होवेगा। उत्थे भी ईस्ट कोस्ट की संगत बेसिकली तो पूरी नॉर्थ अमेरिका की संगत नूं इन्हां दे विच पहुँचना चाहिए। मैं फिर अपने वालों साडे नाल प्रधान सरदार सरजीत सिंह कलार ने मैं न्यूयॉर्क दे यूनिट दा सरदार दलविंदर सिंह सरदार अमरिंदर सिंह की सारी टीम का तह दिलों धन्यवादी हाँ जिन्होंने बहुत वड्डे पद्धर दे उत्ते अज संत जरनैल सिंह जी भिंडरांवालिया का जन्म दिहाड़ा मनाया जिहड़ा कि 27 साल पहला श्रोमणी अकाली दल अमृतसर ने फतेहगढ़ साहब की धरती दे विच शुरू किया। जदों संत जरनैल सिंह की कोई फोटो भी घर च नहीं सी रख सकता उदों सरदार सिमरनजीत सिंह मान ने इस गल नूं शुरू किया जिहड़ा कि अज एक इतिहासिक दिन बनिया होया। कल नूं बहुत वड्डा इकट्ठ जिहड़ा हैगा फतेहगढ़ साहब विखे हो रहा। सो मैं सारे न्यूयॉर्क के यूनिट का सारे वर्करां का जिन्हां ने अज ब्लड डोनेशन का कैंप भी थले लाया बड़ा अग्रेसिवली वह चल रहा। सो थोड़ा सारे का तहत नूं धन्यवाद करता होया। हाँ बाकी श्रोमणी अकाली दल अमृतसर जिहड़ी एक संत जरनैल सिंह की सोच नाल चलदी पार्टी आ गुरु साहबाना की सोच के नाल सरदार सिमरनजीत सिंह मान ने इहनूं चलाया। असी सिखां दी आजादी खालिस्तान तां कि दो न्यूकलर मुल्कां दे विच जिहड़ा एक अपना देश खालिस्तान बने तां कि साउथ एशिया दे विच पीस होवे असी दुनिया के हाणी बन सकीए। सो यह जद्दोजहद जिहड़ी बिल्कुल चलती आ ते यह जद्दोजहद भी गुरु साहब ने थोड़ी जरूर पूरी करनी आ। मैं समझदा कि यूनाइटेड नेशन के 194 मुल्क ने अज 194 मुल्कों नूं चाहे छोटे ने चाहे वड्डे ने सब नूं यह पता लग गया कि उस खिते दे विच कुछ ना कुछ हो रहा। 40 साल सानू भारत ने कुटिया वढ़िया तो बदनाम भी सानू कर दिता अज उस कटहरे के आके खड़ गए ने। सो असी खास करके इतों की FBI दे अमरीका दी एजेंसियां दे बहुत बहुत धन्यवादी हाँ जिन्होंने मतलब हर चीज़ नू वाच कर रहे ने वो कि इंडिया की जां कोई अंतरराष्ट्रीय हरैसमेंट नहीं सिखां दे उत्ते हो रही साडी सिटीजनां दे उत्ते। इतों तक उन्होंने कहा कि जे थानू कोई लग रहा कि थोड़ी मुकबरी कोई इंडियन स्टेट दे नाल जां इंडियन एम्बैसी नाल कर रहा उन्होंने भी साडे ध्यान दे विच लियाओ। उन्होंने मैं समझदा कि खालिस्तानी एक्टिविस्ट जिन्ने भी अमेरिका दे विच ने सारे का खास ध्यान रखिया असीं उन्होंने भी बहुत एप्रीशिएट करते हैं। सो थोड़ा सारे का धन्यवाद करते हुए सारे असैलम वाले वीर कहने कि राइट चैनल में अपनाओ ता कि तुसी किसी तरह की अपनी लुट सुट ना कराओ। सो सारी जिहड़ी चिट्ठी आ वो हमेशा फतेहगढ़ साहब तो लो मेक श्योर कि सरदार सिमरनजीत सिंह साइन वो उत्ते रियल होए हुए हैं तो वह चिट्ठी की हिस्ट्री जी फतेहगढ़ साहब के मौजूद होवे। कल कदे इमीग्रेशन ने उहदी इनकुआरी शुरू की उन्हां को रिकॉर्ड ना होया तो थोड़ा केस जो सारा खराब हो जाऊगा। सो यही साडी बेनती है थोड़ी हैल्प वास्ते असी यह सारा कुछ जो दसना चाहते सके। सो इस दे नाल ही आपां फतेह अर्ज करते हैं। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की बोले। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु।